चीज जो तुम्हारी इमेजेस में देख रहा था ना सुबह, काफी सिग्निफिकेंट इंजरी है। जैसे मैंने 20% सोचा था क्योंकि उसमें सेक्शन में इतना क्लियर नहीं था, बट दिस इन्वॉल्व्स ऑलमोस्ट 30% ऑफ द डायमेंशन। तो इफ यू सी दिस इज एन इंपॉर्टेंट फिगर टू सी। ये वाली जो इमेज है, ठीक है, इसने ये हेड हटा दिया है, ये जो पीस दिखा है ना, दिस इज द फ्रेगमेंट, दिस इज द बोनी फ्रेगमेंट। और 30% का मतलब है कि जो एंटायर विथ है, जो एंटायर डायग्राम मैंने बनाया था ना, तो मैंने ये कहा था तुमसे कि दिस शुड बी अराउंड 10 to 12%, बट दिस इज ऑलमोस्ट लाइक दिस मच बिग पीस। That means it involves articular surface का almost 30% area. 30% is a big area. You cannot मतलब imagine do like this, it will dislocate for sure. जब इसको फिक्स तो करना है, कम्युनिटेड है, एक पीस तो ये दिख रहा है, इसके अलावा इसी अनदर फ्रेगमेंट लाइन डाउन हियर आल्सो, ठीक है, ये दिख रहा है, एक ये दो पीस दिख रहा है, इसमें एक पीस तो ये वाला है और एक ये पीस अलग से और है। इट इज लाइक टू फ्रेगमेंट्स लाइन हियर एंड देयर। प्रैक्टिकली अगर आप एक को बिठाओगे तो आर्थ्रोस्कोपी करके दूसरे को बिठाना दिक्कत आ जाएगी। In that case, simply just open the shoulder from here, front से, and fix it with small screws, hold करके, and that gives an accurate stability. So at the end, success depends on कि ये fracture heal कर जाए. So it is a case of fracture mainly. समझ गए? कि fracture के कारण dislocate हुआ था. That's why bony Bankart है. Bone के साथ labral tissue होता है. तो primary fixation is to do with the bone, and along with that we'll do a labral repair. उसके ऊपर